नमस्कार साथियों, उम्मीद करते हैं कि आप और आपका परिवार सुखी एवं स्वस्थ होगा। आज हम बताने जा रहे हैं कि हैमर मशीन कैसे चलाया जाता है, किस तरीके से ये काम करती है, किस तरीके से बीम तोड़ना हो, चाहे छत तोड़ना हो, चाहे दीवार तोड़ना हो, आराम से कम समय में आसानी से इससे तोड़ा जा सकता है। इसमें टाइम की भी बचत होती है, मेहनत भी कम लगती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। कोई भी जानकारी चाहिए वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट करें, रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, जिससे कि आप लोगों तक मेरे द्वारा बनाए गए हर वीडियो पहुंच सकें। वीडियो देखते जाइए और समझते जाइए कैसे इस्तेमाल किया जाता है इस मशीन को। यहाँ पर बाउंड्री वॉल बनी हुई थी, दीवार के बराबर कॉलम भी खड़े थे। कॉलम तोड़ने पड़ रहे हैं क्योंकि एक सिंगल और बना हुआ था, फर्स्ट फ्लोर बनने वाला है। कॉलम तोड़ने के बाद सरिया फंसाने के लिए जगह बनाई जा रही है। कॉलम के आसपास इस तरह इसलिए तोड़ा जा रहा है कि जिससे कि फरमा फंसाया जा सके और खोले जा सके आसानी से, तभी कॉलम खड़े हो पाएंगे ऊपर के लिए। ये 11 केजी की हैमर मशीन है, इसमें प्लास्टिक की बॉडी दिए होते हैं। ये गर्म नहीं होती इतनी जल्दी, लगातार इसको चला करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 16 केजी की जो हैमर मशीन होती है तो इसको हिल्टी मशीन भी कहते हैं। वो उसमें लोहे की बॉडी दिए रहते हैं और गर्म बहुत जल्दी हो जाती है। आप ज़्यादा देर तक लगातार चला नहीं सकते इसको। घंटों का काम मिनटों में होता है इस मशीन से। बहुत अच्छी मशीन है ये।